हेलो गाइस, आज के इस चलचित्र में पारस और उसके दोस्त करेंगे एडवेंचर्स। बोल रहे हैं क्या चैलेंज है? बस इस पे नंगे पैर चढ़ वो रहा नंगे पाँव बर्फ में चलना है। बर्फ में चलना है। कम ऑन शुभम यार, 21 साल के लौंडे हो चुके हैं, अब ये बच्चों वाली हरकतें थोड़ी करेंगे हम। कैसा लगा? बस कुछ फील नहीं हो रहा। और तेरे रिएक्शन होता कोई? मुझे से कुछ अलग करके अच्छा लग रहा है। कई बार मैं एडिटिंग ना बहुत ही ज़्यादा कर लेता हूँ, तो यहाँ से मैं और मेरे दोस्त चल पड़े मेरी गांव की तरफ। वेल, ये मेरे लिए भी बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड था। हाँ, बकरी है, नहीं आ रही स्मेल इससे, कुछ भी नहीं आ रही। सीधा आवाज़ इग्नोर मार। कौन है यार? तो यार जब शेर खाएगा डिनर सेट लेके तो बैठा नहीं होगा बर्तन लेके। बर्फ से भरे हुए रास्ते पे जब आप चलते हो तो सबसे पहले आप थकते हो और थकने की वजह से आपको लगती है भूख। तो सबसे पहले जैसे हम घर पहुंचे हमने किया ब्रेकफास्ट। क्या लेके आए हो सर, हाँ जी छोटू 4 परांठे लगा दो। 4 परांठे लगा दियो और बटर होगी अपने पास। ब्रो, किसने दिया आइडिया है आपको? किसने दिया? ये मेरे को मेरी गरीबी ने दिया। बर्फ से लिपटी हुई वादियों के बीच खाना तो खा लिया, अब बारी थी बर्फ से खेलने की। सर मुकुल मार बैठ जा इनके ऊपर। चल 3 2 1 गो। ओ भाई साहब, लास्ट जिंदा लास्ट ट्रैक हो गया भाई। अभी तो बस सीधा आया, अब ये बर्फ साफ हो चुकी है गाइस। वीडियो दिखाऊंगा, विश्वास नहीं करोगे कैसी बर्फ थी। वो है ना मंदिर वाली रोड। नहीं, मेरे घर की रोड है जो बर्फ वाली थी उस दिन। यहाँ से मैं आंसू आगे चल। तो दोस्तों को टाइम से पहले ही मेरे गांव से निकलना पड़ा क्योंकि वेदर फोरकास्ट ने प्रिडिक्ट किया था एक बर्फीला तूफान, जो कि आया भी और ये बहुत लकी रहेगी टाइम से निकल गई। जाने हम कैसे। ओ माय गॉड, ओ भाई सेबों के बगीचे। भाई साहब, फोन पहले खराब हो चुका है, क्या बर्फ पड़ रही है।